हाँ, ये देखें मेरे पास ये साशे हैं क्ले मास्क के। ये है, ये भी मास्क है और ये ड्राई नॉर्मल स्किन के लिए, ठीक है, कॉम्बिनेशन स्किन के लिए। सिर्फ ऑयली वाले ये नहीं ले सकते, ऑयली वाली के लिए ये मास्क है। और इसके अलावा मेरे पास ये हैं ऑयली वाले, पिंपल वाले, ठीक है। ये दो हैं पैक, इसमें मास्क भी है और साथ में स्टीम स्क्रब है। स्टीम का इफ़ेक्ट देता है, जैसे हम फेशियल में स्टीम लेते हैं, ठीक है। ये वाला हम लगा के, ये देखें इसके ऊपर लिखा हुआ है फेस मास्क और ये स्टीम है, ये देखें, ठीक है। नज़र आ रहा है आपको? अगर नज़र आ रहा हो तो ठीक है। ये स्टीम का इफ़ेक्ट देगा आपको और इससे ये फिशल का जो है, ये दोनों साशे आपको फिशल के बेनिफिट्स देंगे, ठीक है। बिल्कुल आप लगेगा कि आपने किसी पॉलर से फेशियल करवाया है। और ये मैं गिफ्ट दे रही हूँ, ठीक है।